यहाँ पे मैं ईद से पहले पहले अपने फ्रीज़र और फ्रिज की डीप क्लीनिंग करूँगी। और मैंने क्या किया है कि इस तरीके से मैं हमेशा फ्रीज़र या फ्रिज को साफ़ करती हूँ, तो मैं अपने लिए ये वाली रेमेडीज़ बना लेती हूँ, जो कि मैंने आप लोगों के साथ 2 पिछली वीडियो में शेयर किया हुआ है। मेरे चैनल पे वीडियोस पड़ी हुई है डीप क्लीनिंग की, कि मैं किस तरीके से ये रेमेडीज़ बनाती हूँ, जिससे ये हमारी बर्फ़ जो है ना, घंटों का काम जो है वो मिनटों में हो जाया करता है और ये ख़ुद से ही उखड़ना शुरू हो जाती है बर्फ़। ये देखें कितनी ज़्यादा बर्फ़ जमी हुई होती है और वो फटाफट से हमारी उखड़ जाती है। ना हम लोग को स्पैचुला की ज़रूरत पड़ती है, ना हमें छुरी वगैरह से खुरचने की पड़ती है। और यहाँ पे देखें ये मेरी बर्फ़ इस तरीके से मैं हमेशा जब भी वीवर्स धोती हूँ ना फ्रीज़र या फ्रिज को, तो मैं यही रेमेडीज़ जो है ना अप्लाई करती हूँ। डिफरेंट तरीके होते हैं, लेकिन मैं इस तरीके से अपने फ्रीज़र को और फ्रिज को साफ़ करती हूँ, क्योंकि अभी हो रही हैं बहुत सख्त गर्मियाँ। अगर हम लोग ज़्यादा देर फ्रिज या फ्रीज़र को बंद करके रखेंगे तो उससे क्या होगा वीवर्स, के हमारा जो है ना, जो चीज़ें हम लोगों ने रखी हुई होती है, बच्चों वाला घर होता है, काफ़ी सारी चीज़ें हमारी फ्रिज और फ्रीज़र में पड़ी होती है, तो वो भी ख़राब हो जाती है। और बाकी इसके बगैर तो गुजारा भी नहीं है। ठंडा पानी वगैरह भी हम लोगों ने फ्रिज से ही बर्फ़ वगैरह को इस्तेमाल करना होता है। अच्छा वीवर्स, यहाँ पे देखें मैंने वही रेमेडी सारी लगा ली थी और उसी से मैं इसको वॉश करूँगी। लेकिन आप लोग को ये दिखाऊँ कि ये मैंने क्या बनाया था, ये भी मैंने आप लोगों के साथ इसकी वीडियो भी शेयर की हुई है, मेरे चैनल पर पड़ी हुई है। ये मैंने जो चिपस्टिक होते हैं ना, उसी तरीके से बनाए थे अपने लिप्स के लिए, वो भी आप लोगों के साथ शेयर की थे वीवर्स। मैं अपने व्लॉग में हमेशा आप लोगों के साथ वो चीज़ शेयर करती हूँ जो मैं अपने लिए कर रही होती हूँ, जो मुझे फ़ायदा होता है। यहाँ पे देखें इसको निकाल रही थी, लेकिन इसका थोड़ा सा ये जो है ना यहाँ से कट गया। खैर मेरा फ्रिज भी काफ़ी पुराना है, लेकिन बस मैं इसको इसी तरीके से साफ़ रखती हूँ और इसको मैंने अच्छे से क्लीन कर लेना। ऊपर वाला स्टैंड तो निकल गया था, लेकिन नीचे वाला नहीं निकल रहा था। उसमें मैंने ज़ोर आजमाई की तो थोड़ा सा उस पर क्रैक पड़ गया था। और ये सारा जो स्प्रे है ना, ऊपर नीचे सारा मैं इसके ऊपर कर लूँगी। ख़ास करके वीवर्स मैं क्या करती हूँ कि इसका जो रबड़ होता है ना, इसका मैं ज़्यादा ख्याल रखती हूँ कि ये ख़राब ना हो जाए। पहले एक दफ़ा मेरे एक फ्रिज का ख़राब हुआ था, तो वो फिर मुझे बहुत ज़्यादा मसला हो गया था। और जब से मैंने फ्रिज वाले से सुना है कि इसके ऊपर आप लोगों ने क्या करना है कि गर्म पानी डालना है और इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है, तो तब से मैं इसी तरीके से जब भी फ्रिज या फ्रीज़र को धोती हूँ तो इसके रबड़ को जो है ना हल्के हल्के हाथों से इस तरीके से साफ़ कर लेती हूँ। ख़ास करके जो दांतों वाला ब्रश होता है ना, उसी से मैं साफ़ कर लेती हूँ, तो ये अच्छे गहराई से साफ़ हो जाता है सारा रबड़। और फिर मैं क्या करती हूँ कि अच्छे से देखें मैं पानी ले लेती हूँ और हमेशा मैं अपने फ्रिज और फ्रीज़र को इसी तरीके से साफ़ करती हूँ। ख़ास करके ईद से पहले तो ज़रूर हमें फ्रिज और फ्रीज़र को साफ़ करना होता है, तो इस तरीके से हमें डीप क्लीन कर लेना चाहिए, क्योंकि अभी फ्रिज में जो है हमारे ईद में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। वैसे भी इस्तेमाल होता है, लेकिन कहीं मेहमान वगैरह भी आते हैं और फिर इसमें हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें रखते हैं फ्रिज में नीचे, तो उसमें अगर ज़रा सा भी जायका वगैरह ख़राब हो या फिर इसके अंदर जो है जरासीम वगैरह हो, तो फिर हमारी चीज़ें भी ख़राब हो सकती हैं। फ्रीज़र को क्या करना है कि देखिए वीवर्स, मैंने इसी तरीके से जो रेमेडीज़ बनाई थी ना, वही मैंने डाल ली थी और इसमें मैंने थोड़ी देर के लिए छोड़ दी थी। अभी मैं इसको अच्छे से वॉश कर लूँगी। और दूसरी बात यह है कि इसके जो सुराख है ना फ्रीज़र और फ्रिज का, इसको हम लोगों ने लाजमी खोलना है। कोई भी तरीका हो, इसमें हम लोगों ने गर्म पानी डाल के इसको ज़रूर खोलना चाहिए। मैं इसी तरीके से खोलती हूँ। पता नहीं मैं क्यों ऐसे वीडियोज़ बनाते बनाते वीवर्स सिखाने पे मतलब है कि जैसे मैं आप सिखा रही होती हूँ, सिखा नहीं रही होती, मैं शेयर कर रही होती कि मैं इसी तरीके से करती हूँ। मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं अपनी व्लॉग में ये बोलूँ कि मैं कर रही हूँ, लेकिन फिर भी मैं कह देती हूँ कि इस तरीके से करना चाहिए। तो बस आप माइंड नहीं कीजिएगा। देखिए इसके ये सुराख जो है इसको भी मैंने साफ़ कर लिया था। यहाँ पे मैंने क्या किया था कि इसके जो फ़िल्टर्स वगैरह होते हैं उसको भी मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था और मेरा फ्रिज बहुत अच्छे से साफ़ हो गया था। और जैसे कि मैंने आप लोगों के साथ पिछली वीडियो में शेयर किया है, जब मैं फ्रीज़र को या फ्रिज को साफ़ कर रही थी तो इसके अंदर मैंने इसके लिए शीट मंगवाए थे। उससे मेरा फ्रिज बिल्कुल एकदम से ऐसे लगता है ना कि न्यू लगता है, साफ़ सुथरा भी होता है और काफ़ी मुझे वो अच्छे लगे हैं वो शीट। तो अभी मेरा इरादा है कि मैं किसी और डिज़ाइन का भी मंगवाऊंगी। यहाँ पे जितने भी मैंने स्टैंड निकाले थे ना वीवर, उसको भी मैंने इसी रेमेडीज़ से जो मैंने बनाई हुई थी उसी से मैंने साफ़ कर लेने थे। और यहाँ पर इस पर थोड़ा थोड़ा जंग लगा हुआ है, क्योंकि ये पुराना फ्रिज है ना, तो इसी वजह से इस पे जंग लगे हुए हैं। तो इसको भी मैंने अच्छे से साफ़ कर लेने हैं। तो वही बात है वीवर्स के, महंगी और सस्ते की बात नहीं होती। अगर महंगी चीज़ भी हो ना, गंदी पड़ी हुई हो तो अच्छी नहीं लगती, और अगर सस्ती चीज़ भी हो उसको हम लोग केयर करें, साफ़ सुथरा रखें तो अच्छी भी लगती है। और दूसरी बात है कि
अच्छी रहती भी है, क्योंकि ये फ्रिज वगैरह में हम लोग खाने पीने की चीज़ें रखते हैं जो कि हमारे पेटों में जम्स वगैरह जाते हैं, बहुत ही बीमारियां इसी से भी हम लोग को लग जाती हैं, ख़ास करके हमारी चीज़ें भी फ्रेश नहीं रहती। ये देखिए, ये वाली शीट में बता रही थी, पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ ये शेयर किए थे कि मैंने किस तरीके से इसको लगाया था, और ये देखिए कितने अच्छे लग रहे थे। इसी तरीके से मेरा फ्रिज बिल्कुल साफ़ हो गया था एकदम से, और मेरा फ्रीज़र भी बिल्कुल मैंने इसको क्लीन कर लिया था। और हमेशा वीवर्स, जब भी मैं फ्रिज को साफ़ कर लेती हूँ तो इसी तरीके से थोड़ी देर के लिए छोड़ देती हूँ कि इसमें अच्छी सी हवा लगे और ये सूख जाए, तब मैं इसके अंदर जो है ना स्टैंड वगैरह लगाती हूँ और फिर मैं इसको इस्तेमाल करती हूँ। यहाँ पे देखें, मैं इस तरीके से शीट हमेशा बिछाती हूँ और इसके नीचे मैं थोड़ा सा नमक डाल लेती हूँ, तो उससे भी हमारे फ्रिज, जब हम लोग बर्फ़ निकालते हैं या फ्रिज को धोते हैं ना, तो हमें आसानी हो जाती है, चीज़ें वगैरह इसके अंदर चिपकती नहीं है, जैसे बर्तन वगैरह। यहाँ पे व्यूअर्स क्या है, हमारी इतनी सारी मलाई जमा हो गई थी, और अभी आप लोगों के साथ ये शेयर करूँ कि इससे मैं घी किस तरीके से निकालती हूँ। तो चलो देख, तो डिफरेंट तरीके से घी निकलता है, या तो हम लोग इसमें से पहले मक्खन निकालते हैं फिर घी निकालते हैं, लेकिन वो प्रोसेस मुझे थोड़ा सा बड़ा लगता है। मैं क्या करती हूँ, इसी तरीके से मैं मलाई को जमा कर लेती हूँ, और मैं अभी आप लोग को दिखाती हूँ कि मैं क्या करती हूँ। इसके यहाँ पे व्यूअर्स, ये एक पतीला मैंने पहले भी आप लोगों के साथ शेयर किया था कि ये मैंने रखा ही देसी घी निकालने के लिए है, क्योंकि मैं इस पर नॉन स्टिक, ये भी नॉन स्टिक ही था लेकिन ये तो ख़राब हो गया, बहुत पुराना है, तो कोई और पतीले जो है ना वो ख़राब नहीं करती हूँ, क्योंकि ये फिर काफ़ी जो है ना ख़राब हो जाता है और उसको फिर मुझे धोना पड़ता है बहुत रगड़ रगड़ के। तो इसमें क्या करना है कि मैंने इसी तरीके से डायरेक्टली ये सारा जो है ना मलाई जो है ये इस तरीके से डाल लेनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और वीवर, इसी तरीके से मैं मलाई को 1 महीने या 1.5 महीने तक जमा करती रहती हूँ, और अगर आप लोग भी चाहें तो इस तरीके से जमा करें, और इससे हम लोग पहले मक्खन भी निकाल के देसी घी निकाल सकते हैं, लेकिन मुझे ये तरीके थोड़ा अच्छा लगता है तो मैं क्या करती हूँ, आसानी हो जाती है, मैं इसी तरीके से मलाई से डायरेक्टली घी निकालती हूँ। यहाँ पर हमारा गैस जो है ना इस टाइम नहीं था, तो मैंने ये जो बिजली वाला चूल्हा है ना, इसी पर भी बनाना है, इस पर मैं रखूँगी, अगर गैस आ गया तो फिर मैं उसको ऊपर मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इस तरीके से रख लेना है। इसको मैंने बिल्कुल हल्के आंच पे, मतलब है कि पकाना है, और ये जब निकल जाए घी तो मैं फिर आप लोगों को दिखाती हूँ कि किस तरीके से इससे मैं घी निकालती हूँ। और यहाँ पे व्यूवर्स, हमारा गैस भी आ गया था, तो मैंने फिर सोचा चलो इसी पे रख लेती हूँ, क्योंकि वैसे भी बिजली का बिल तो आजकल आप लोगों को पता है कि कितना ज़्यादा आता है, तो इसी वजह से हम लोग कोशिश तो करते हैं अपनी तरफ से कि गैस पे ही काम करें, लेकिन जब ना हो तो फिर मजबूरी से हमने उसी पे करना होता है। वैसे बिजली वाले चूल्हे पे आप लोग देख सकते हैं कि देखें, जब मैंने थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया, वो बहुत ज़्यादा तेज़ होता है ना, तो थोड़ा सा नीचे से इसका जो है ना वो पकड़ लिया था, लेकिन कोई बात नहीं, अभी तो इसका वो और भी इसको हमने पकाना है। अच्छा व्यूअर्स, हम लोग क्या करते हैं कि मलाई जो होती है ना, इससे हम लोग मक्खन भी निकाल सकते हैं, और उससे भी हम लोग घी निकाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही ज़बरदस्त सा घी निकलता है। और वैसे अगर मक्खन भी खाना चाहें तो आप लोग मलाई से निकाल सकते हैं। तो उसके लिए व्यूअर्स क्या करना होता है, अगर हम लोगों ने गर्मियों में मक्खन निकालना होता है ना, तो हम लोगों ने इस मलाई के अंदर बर्फ़ वाला पानी ठंडा डालना होता है, तो जिससे हमारा मक्खन आराम से निकल जाता है। अगर हम लोगों ने सर्दी में मक्खन निकालना होता है तो फिर क्या करना होता है, मलाई के अंदर हम लोगों ने गर्म पानी डाल के इससे हम लोगों ने मक्खन निकालना होता है। इंशाल्लाह किसी रोज़ अगर निकालूंगी आप लोगों के साथ वो तरीका भी शेयर करूंगी, वो भी बहुत ही ज़बरदस्त तरीका होता है, लेकिन ज़्यादातर जो है ना मैं इसी तरीके से मलाई से डायरेक्टली ही घी निकालती हूँ, ये भी बहुत ही ज़बरदस्त सा निकलता है। यहाँ पे ये देखिए इसी तरीके से हो रहा है, बिल्कुल भी लग नहीं रहा कि ये जो है ना इसमें से घी निकलेगा, लेकिन ये अभी इस स्टेज पे, इसके बाद इसमें से घी निकलेगा। यहाँ पे व्यूअर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये इसमें से घी जो है ना निकलना शुरू हो गया है। ये देखें बहुत अच्छे से ये हमारा घी निकलना शुरू हो गया है। इसको बस मज़ीद थोड़ा सा और वो करना है हमने, और बस इसमें से घी अभी निकल जाएगा। तो इसी तरीके से इसको थोड़ी थोड़ी देर बाद हमने ये चलाते रहना है चम्मच को। और अगर व्यूअर्स इसको आप लोगों ने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है तो फिर आप लोगों ने, मतलब इसका ये खोआ निकालना है और किसी चीज़ में इस्तेमाल करना है, तो आप लोगों ने इतना ब्राउन नहीं करना है। मैंने इसलिए ज़्यादा ब्राउन किया कि अगर ये मेरे साल तक पड़ा भी हो ना तो ये ख़राब नहीं हो। मेरे पास पहले का भी काफ़ी सारा अल्हम्दुलिल्लाह इस तरीके से देसी घी पड़ी हुई है। जब भी हम लोग व्यूअर्स इस्तेमाल करें तो हम लोगों ने स्टील के बर्तन में ही घी को निकालना है, ये अच्छा रहता है। इसमें हमारे देर तक घी अगर पड़ा रहेगा ना तो ख़राब नहीं होता। अगर बाल्टी हो या फिर कंटेनर वगैरह हो तो वो और भी बेस्ट है। देखिए कितने अच्छे से हमारा घी निकल गया है। अगर इसमें थोड़े बहुत आप लोग को लग रहा है कि छन्नी के बाद भी ये इसके वो हैं
खोए के ज़र्रे हैं तो आप लोग दोबारा से फिर इसको छान ले। मैं इसको दोबारा से फिर छान लूँगी। अभी छन्नी जो है ना मेरी फ़ारग नहीं थी और मैं इसको ज़ाया नहीं होने दूँगी। जो इसमें से जो अभी निकला है ना खोआ, तो उसको भी मैं किसी न किसी चीज़ में इस्तेमाल कर ही लूँगी, क्योंकि वो अच्छे से ब्राउन हुए हैं, जले नहीं हैं। अगर जल जाए तो फिर तो हमने नहीं इस्तेमाल करना है। अगर ब्राउन हो जाए तो इसको हम लोग स्वीट डिश वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही मज़े की इससे हलवा वगैरह भी बनते हैं। आप लोग नेट पे सर्च कर सकते हैं, काफ़ी सारी चीज़ों में इसका खोआ भी इस्तेमाल हो सकता है। तो देखा फटाफट मैंने कितने झटपट से घी निकाल लिया है। और व्यूवर्स, आजकल ये घी भी काफ़ी महंगा है और मैं क्या करती हूँ मुज़म्मिल लोगों के लिए इसी में अंडा और पराठे बनाती हूँ। बहुत ही मज़े के बनते हैं। स्वीट डिशेस भी इससे बहुत ही अच्छी बनती है। कड़ी में डालें, साग में डालें, बहुत ही अच्छा लगता है। तो उम्मीद है आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दें। मेरे सब देखने वालों के लिए ढेर सारी दुआएं हैं मेरी तरफ से। जहाँ रहो खुश रहो, हंसते मुस्कुराते रहो, खुशियाँ बांटते रहो। फिर मिलूँगी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।